قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون والجان خلقناه من قبل من نار السموم. حضرات گرامی، جادو و جنات کی حقیقت اور علاج کے تعلق سے گزشتہ دروس تک ہم نے جادو کی حقیقت، مختلف طرح کی قسمیں، علامات، علاج، نظر بد اس تعلق سے معلوم کیے. آج سے جنات کی حقیقت کے تعلق سے معلوم کریں گے. جن، اس کی جمع ہے جنات. جن کے معنی ہیں چھپی ہوئی چیز. جن کے معنی ہیں چھپی ہوئی چیز. وہ چیز جو چھپی ہوئی ہے اس کو کہا جاتا ہے جن. ماں کے پیٹ میں جو بچہ ہے اس کو عربی زبان میں کہا جاتا جنین، کیونکہ وہ چھپا ہوا ہے. باغ کو جنہ کہا جاتا ہے اس لیے کہ اندر جانے سے آدمی چھپ جاتا ہے. ڈھال کو عربی زبان میں جنہ کہا جاتا، الصیام جنہ، روزہ ڈھال ہے، کیونکہ ڈھال اپنے بردار کو چھپاتا ہے. اسی سے جنون ہے، مجنون اور جنون، کیونکہ عقل جس کی چھپ گئی ہے وہ جنون مجنون ہے. تو اصل معنی ہے جن کے چھپنے کے ہیں. چونکہ ہماری نگاہوں سے اوجھل ہے، ہماری نگاہوں سے چھپی ہوئی مخلوق ہے، اس لیے اس کو جن کہا جاتا ہے. جن اور شیطان میں فرق کیا ہے؟ جن، ایک جنس کو کہا جاتا ہے، ایک جنڈر کو. جیسے انسان ہیں تو سارے انسان، جو بھی انسان ہیں، جتنی ان کی قسمیں ہیں، اچھے برے، سب کو انسان کہا جائے گا. تو جن سب کو کہا جائے گا، البتہ ان میں سے جو برے ہیں وہ شیطان ہیں، وہ شیطان ہیں، اور جو اچھے ہیں وہ جن ان کو کہا جاتا ہے. لیکن جنات میں جو برے ہیں وہ شیطان ہیں. جن کی پیدائش کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں، سورہ رحمان میں، سورہ حجر وغیرہ میں فرمایا کہ جن کی پیدائش کیسے ہوئی. اللہ نے فرمایا وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَسْنُونَ. ہم نے انسان کو پیدا کیا، ہم نے انسان کو پیدا کیا کھنکھناتی مٹی سے، کھنکھناتی ہوئی مٹی سے ہم نے انسان کو پیدا کیا ہے. من صلصال من حمأ مسنون، اس کی بڑی تفسیر ہے، یعنی مختلف طرح کے مٹیوں کا جو ایک بنا ہوا خمیر ہو اس کو کہا جاتا ہے صلصال من حمأ مسنون. والجان خلقناہ من قبل من نار السموم، اور ہم نے انسان سے پہلے، اللہ نے کہا ہم نے انسان سے پہلے جنات کو پیدا کیا آگ کے شولے سے، آگ سے پیدا کیا. تو اس سے دو باتیں معلوم ہوئی، انسان سے پہلے جنات کی پیدائش، اور جنات کو اللہ تعالیٰ نے آگ سے بنایا ہے، جنات کو اللہ تعالیٰ نے آگ سے بنایا ہے. ایک سوال آتا ہے، کوشچن دماغ میں آتا ہے کہ جنات کے لیے بھی جہنم ہے، ان کو بھی آگ میں ڈالا جائے گا، کیونکہ انسان اور جنات ان کا حساب کتاب ہے. اب وہ تو آگ سے ہی بنا ہے، تو پھر اس کو آگ میں ڈال کے کیا سزا ملے گی؟ ہاں، یہ دماغ میں خیال آتا ہے. یاد رکھیے، آگ ان کی اصلیت ہے، لیکن اب آگ ان کے اندر نہیں ہے. جیسے انسان کی اصلیت کیا ہے؟ مٹی ہے نا،
आपको अगर खन खनाती मिट्टी से कोई मारे तो तकलीफ होगी कि नहीं होगी? अरे भाई मिट्टी है ना, तो मिट्टी से क्यों तकलीफ होगी? हाँ, हमारी असलियत मिट्टी है, असलियत मिट्टी है। हमारे बाबा आदम अलैहि सलाम को अल्लाह ने मिट्टी से बनाई है, उस एतबार से फिर हमारी जरूरत मिट्टी पे रखी है। इंसान का ये जो जिस्म है, इंसान दो चीजों का नाम है, एक है जिस्म बॉडी और एक है रूह। जिस्म को अल्लाह ताला ने मिट्टी से बनाया, हमारे बाबा आदम अलैहि सलाम को मिट्टी से बनाया उनके जिस्म को, ढांचे को, और रूह को अपनी तरफ से फूंका, है ना, रूह को अपनी तरफ से फूंका। अब उसके बाद इंसानी जिस्म बनने का जो जरिया होता है वो है मिट्टी। इंसान जो खाता पीता है, खाने से उसका खून बनता है, खून बनने के बाद फिर उसके मनी के कतरात बनते हैं, मनी के कतरात से उसके बाद बच्चे की पैदाइश होती है। असल क्या है? मिट्टी। ये और ना, ऐसा नहीं कि हर इंसान को मिट्टी के क्ले से बनाया गया, ऐसा नहीं है, बात समझ में आ रही है। और हमारी हर जरूरत अल्लाह ताला ने, जिस्म की हर जरूरत मिट्टी पर रखी है। जिस्म को गिजा चाहिए, मिट्टी से मिलती है। हवा चाहिए, पानी चाहिए, रोशनी चाहिए, मिट्टी से मिलती है। इस जिस्म को आराम चाहिए, जिस्म थकता है उसके लिए आराम और राहत यहां जमीन पे ही है। आखिरकार इस जिस्म को मिट्टी पे जाके मिलना है, है ना, मिट्टी पे जाके मिलना है, खत्म। रूह अल्लाह के पास से आती है। कब? मां के पेट में बच्चा जब 4 महीने का होता है, 120 दिन का होता है, एग्जैक्टली 120 दिन का होता है, तो अल्लाह ताला फरिश्ते से कहता कि जाओ, जाके रूह फूंक के आओ। उसके बाद बच्चा मूवमेंट करने लगता है। उससे पहले बच्चा मां के पेट में, जो मां है उनको पता है कि उसके बाद ही बच्चा हिलने लगता है रूह आने के बाद। रूह कहां से आई है? अल्लाह के पास से। जिसे जिस्म थकता है, जिस्म को गिजा चाहिए, रूह भी थकती है, रूह को भी गिजा चाहिए। रूह कैसे थकती है? गलत चीजों से, गलत संगत से, गलत माहौल से, गलत चीजों से, सोच विचार से रूह थकती है, रूह बीमार होती है। रूह को गिजा चाहिए, रूह को आराम चाहिए। रूह की गिजा क्या है? मिट्टी से जिस्म को बनाया, उसकी गिजा मिट्टी पे है। अल्लाह ने रूह को अपने पास से भेजा, उसकी गिजा भी अपने पास से भेजा है। वो क्या है? कुरान और हदीस है। इसीलिए अल्लाह ने कुरान के बारे में कहा कि रूह, कुरान को रूह से ताबीर किया है। وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا, अल्लाह अकबर, ऐ नबी, हमने आपकी तरफ अपनी तरफ से रूह को भेजा है। रूह, रूह की गिजा चाहते हो, कुरान पढ़ो। रूह को आराम देना चाहते हो, कुरान से लौ लगाओ। रूह को आप जो है ताकतवर बनाना चाहते हैं, कुरान और हदीस से आप अपने ताल्लुकात जोड़ लें, और जिक्र अस्कार, तिलावत, नमाज, सजदा, इन सब चीजों से रूह को गिजा मिलती है। और ये एकदम तयशुदा बात है। शेख इस्लाम इब्ने तैमिया रहमहुल्लाह कहते हैं कि फजर के बाद सूरज के तुलू होने तक मैं अस्कार में बैठ जाता हूँ, अस्कार में बैठ जाता हूँ, और यही मेरे लिए नाश्ता है। क्या है? यही मेरे लिए नाश्ता है। और यानी कि अस्कार के जरिए से आदमी को जिस्मानी और रूहानी दोनों तरह की गिजा मिलती है। हाँ, रूहानी भी मिलती है और जिस्मानी भी। अब आप ताज्जुब करेंगे, भाई दुआ पढ़ने से क्या आपको जिस्मानी ताकत मिल जाएगी? हाँ, शेख़ुल इस्लाम कहते हैं कि मुझे उसके लिए गिजा है, ये नाश्ता है, मैं जिस दिन नहीं करता हूं तो अजीब सा मुझे महसूस होता है। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन्नात के ताल्लुक से जो फरमाया है कि इनको आग से बनाया गया, अल्लाह ने फरमाया, अल्लाह के नसूल ने भी फरमाया, आग से बनाया गया है। तो आग उनके जिस्म में है, तो आग से सजा कैसे? मिट्टी का बना हुआ इंसान को मिट्टी से भी तकलीफ होगी, और जर्रात उनके अंदर नहीं है, बल्कि अल्लाह ताला ने असलियत बनाई है। जैसे हमारे अंदर मिट्टी नहीं है, मिट्टी हमारी असलियत है, मिट्टी हमारी असलियत है। और उसकी और एक दलील कि उनके अंदर आग की कैफियत नहीं है, क्योंकि जो आग से बनी हुई उसको छूने से जल जाना चाहिए ना, जल जाना चाहिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा नमाज पढ़ा रहे थे, सलाते कुसूफ की बात थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अचानक आगे बढ़े, फिर पीछे हटे, फिर उसके बाद सहाबा इकराम ने पूछा कि अल्लाह के रसूल आपने ऐसा क्यों किया? तो कहा कि मेरे सामने जन्नत के खोशे दिखाए गए अंगूर, और मैं उसको लेने के लिए आगे बढ़ा, लपका।
अगर मैं ले लेता अंगूर का वो खोशा तो कयामत तक सारे लोग खाते वो खत्म नहीं होते। सुभान अल्लाह, जन्नत की नेमत। उसको लेने के लिए आगे बढ़ा, फिर मेरे सामने एकाएक जहन्नम के मंजर दिखाया गया तो मैं पीछे हटा। फिर कहा कि शैतान आकर मुझे परेशान करने की कोशिश कर रहा था, मैं आगे बढ़ा और उसको पकड़ लिया, शैतान को पकड़ लिया। कैसे पकड़ा? कहा कि उसके जैसे यहां के जवाब नल्ली पकड़ लिया, उसके गले के साथ ऐसा पकड़ा कि मेरी ये अंगूठा, मेरा अंगूठा उसके मुंह में लगा, मुंह में लगा, ऐसे पकड़ लिया तो गोया कि उसकी मैंने मुंह के थूक की रुतुबत महसूस की, मेरे उंगली में उसके थूक की रुतुबत, रुतुबत यानी जो गीलापन होता वो मैंने महसूस किया है। तो अगर आग है तो भाई जल जाना चाहिए था। हाँ, तो मैं बताना क्या चाहता हूं कि असलियत उनकी आग है, लेकिन अभी आग उनके अंदर नहीं है। अब आग से उनको भी सजा दिया जा सकता है, बहरहाल ये अलग मसला है। अल्लाह ने उनको आग से बनाया है, ये इनकी असलियत है। अब उसके बाद जिन्नात की हकीकत के ताल्लुक से, जिन्नात की पैदाइश कब हुई? इंसान से पहले हुई, लेकिन कितना पहले अल्लाह अल्लाह बेहतर जानता है। अब इनकी तख्लीक का मकसद क्या है, अल्लाह ने क्यों इनको पैदा किया? अल्लाह ताला ने सूरह ज़ारियात में फरमाया, आयत नंबर 56 है, वमा खलक्तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, मैंने इंसान और जिन्नात को महज इसीलिए पैदा किया ताकि मेरी इबादत करे, इबादत मकसद है। लेकिन जब ये लोग अपने मकसद वजूद अल्लाह की इबादत से हट गए, फितना फसाद करने लगे, अल्लाह ने उनको ख़त्म करके इंसान को बनाया है। आगे इंशाल्लाह हम लोग जायज़ा लेंगे कि जिन्नात की किस्में क्या क्या हैं, उनकी शक्ल सूरतें कैसे होती है, उनके रहने की जगह क्या क्या हैं और कैसे वो लोग रूप धारते हैं, ये सारी चीज़ें, फिर इनसे बचाव हम कैसे कर सकते हैं इंशाल्लाह मालूम करेंगे। दुआ रब्बुल आलमीन से अल्लाह तबरक तआला हमें और आपको जिन्नात के असरार से महफूज रखें। आमीन। सुभानक अल्लाहुम्मा बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम।